खबर दें आपको, कराची सुपर हाईवे और अतराफ के इलाकों में तेज हवाओं के साथ तूफानी बारिश इस वक्त जारी है। सुपर हाईवे और अतराफ के इलाकों में तेज हवाओं के साथ तूफानी बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। रूहा फातमा से मजीद तफसीलात लेंगे, बताएगा रूहा। बिल्कुल, लेकिन महकमे मौसमियात की पेशन गोई भी यही की गई थी कि आज शाम से ही जो है वो कराची में बादल बरसेंगे और यही नूरियाबाद, गडाफ टाउन, सुपर हाईवे और उसके अतराफ के जो इलाके हैं वहाँ जो है वो इस वक्त तेज हवाओं के साथ बारिश हो रही है। और इसके साथ साथ महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया गया है कि अब से कुछ देर में कराची के जो और भी मज़ाफ़ाती इलाके हैं, सुरजानी टाउन, उसके अतराफ के जो इलाके हैं वहाँ भी अब कुछ देर में जो है वो बादल बढ़ेंगे और खूब देर कर बरसेंगे। बादल बरसने का जो ये सिलसिला है वो 11 दिसंबर तक जारी रहेगा। जी ठीक है, रूहा फातमा इस हवाले से आगाह करी थी, शुक्रिया आपका।